टॉर्च, कुछ काम करना है। अनिमा वॉच तैयार। अनिमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। चलो चलें। उतरने के लिए तैयार हो जाओ टॉर्च। वो बाल बचे। अरे सुनो, खुद को संभालो। चलो ठीक करें। ऐसा कुछ भी नहीं जो अनिमा टूल ना कर सके। टॉर्च बदमाश कुत्ता। वो मुझे सावधान रहना होगा। नहीं। अब हम क्या करें हम? ठीक है। अनिमा वॉच क्रियाशील। अनिमा पॉग जाओ। कोई है? हमें तुम्हारी मदद चाहिए। चलो उसे बचाते हैं। चिंता मत करो, हम तुम्हारा ध्यान रखेंगे। टीम टूलबॉक्स आ रही है। वाह, ये चलना चाहिए। खुद को संभालो। सबका है। चलो चलो। हिम्मत मत हारो।
बढ़िया काम। आज बहुत कारनामे किए। टीम टूलबॉक्स, मिशन पूरा हुआ। हाँ, आओ टॉर्च, हमें काम करना है। फ्यू, शुक्रिया दोस्त। चलो टॉर्च, कुछ काम करना है। अरे सुनो तुम दोनों, मार्टल रॉक पे एक समस्या है, जरा देखो। सारांश में ट्रैकोडाइल एक चट्टान के नीचे फंसा हुआ है और शायद उसका एक दांत भी टूट गया है। अनिमा वॉच तैयार, अनिमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? मदद रास्ते में है, चलो जल्दी चलें। हाँ, चलो चलें। अरे सुनो, हैं? ऐसा कुछ भी नहीं जो अनिमा टूल ना कर सके। डरने की जरूरत नहीं। ये चलना चाहिए। उफ। चलो किसी दोस्त को बुलाएं।
अनिमा वॉच क्रियाशील। अनिमा पॉप जाओ। सच में शायद हमने बहुत जल्दबाजी कर दी दोस्त। बच के, मुझे वो दिखाई नहीं दिया। हाँ? बढ़िया। टीम टूलबॉक्स मिशन पूरा हुआ। ओफ, हाँ। टीम टूलबॉक्स कभी नहीं हारती। ओ, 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 जरा धीरे। स्किपिडू। छी, टॉर्च बदमाश कुत्ता। वो, यू। वो, हो। तैयार दोस्त? यम यम। ही जाओ ले आओ। ठीक है, चलो जल्दी चलें। चलो टॉर्च, कुछ काम करना है। हे दोस्तों, थैंक्सगिविंग की शुभकामनाएं। विलीफेंट पाई बनाने के लिए सबसे बेहतरीन कद्दू उठाने की कोशिश कर रहा था। लेकिन इस विशाल कद्दू महाराज को तो देखो, ये तो सबसे शक्तिशाली अनिमाकार के भी बस के बाहर है। बेचारे विलीफेंट का बेलचा टूट गया है और अब वो तुम्हारे मांगे हुए कद्दू के बिना घर नहीं लौटना चाहता। अब विलीफेंट को तुम्हारी मदद की जरूरत है। तुम्हें उसका बेलचा ठीक करके इस विशाल कद्दू को घर लाने का कोई तरीका निकालना होगा। अनिमा वॉच तैयार। अनिमा टूल तैयार।
कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। हाँ चलो चलें। उतरने के लिए तैयार हो जाओ टॉर्च। याहू! गाड़ी चलाना मजेदार है। बाप रे, टकराने से बचे। हे मेरे दोस्त, चिंता मत करो। कोई बात नहीं दोस्त। मुझे लगता है अब तुम बेहतर महसूस करोगे। हाँ? जरा ध्यान से। नहीं नहीं नहीं। अच्छा बच्चा, लगता है हमें मदद की जरूरत है ना? अनिमा वॉच क्रियाशील। अनिमा पॉग जाओ। ये आया हमारा दोस्त मदद के लिए। ही बढ़िया। आओ इस पर जुट जाएं। दोस्त, सबसे अच्छी कोशिश करो। तुम ठीक तो हो? वाह, क्या दिमागी कसरत है। जरूरत पड़ने पर हमेशा मदद मांगे। चलो हम ये करके रहेंगे। वो टीम टूलबॉक्स कभी नहीं हारती। ही जो मिलके करे काम वो है दोस्त महान।